at how cute and tiny. Hello cuties, welcome and welcome back to my channel. This is Sakshi from Glow with Sakshi. If you are new here, this is Sakshi. I create a lot of fun content related to makeup, beauty, lifestyle and food, and actually a lot of more things. So if you're seeing this face for the first time, make sure that you check the description box below, because I've attached all the Instagram details and other social media handles to check out my content on every platform. Plus make sure that you hit the subscribe button only if you like this video. Well, today we are going to talk about Nykaa. It's the part 2 of Nykaa haul. First part is already live, so make sure that you check it out. I've already linked it in the video. And in this part 2, there are few more products that I wanted to show it to you guys, which I was not able to show it in first part. So let's get started. Here is the dabba where I have all the products with me right now. There are a few more products that are still in the dispatch wala process. I don't know why it is running late. Maybe due to the sale and a lot of people have been ordering products from Nykaa. So wohi reason hona chahiye jiski wajah se delay ho gaya. So for the few products, I'm going to attach some pictures and talk about. Otherwise, almost all the products are here with me. And also, if you love cute things, I have something which is in the end. So make sure that you watch this video till the end to find out what's the cute things I got from Nykaa. Let's start with the video. I'm gonna pick things randomly and I'm gonna show it to you. So starting from the very first product, this is the first product that I got. It is the bulky shampoo bottle. It is from Tresemme Use Brow Professional. It is their keratin smooth with keratin and anagen oil, lower sulfate formula. So sulfate hai but lower hai, so clarifying shampoo ke liye perfect hone wala hai. It says that it is up to 100% smoother shiny hair provider basically. So it is a pro collection shampoo. 1 liter ka ye pura package hai. And Nykaa pe jo sale hai na, usme jab aap jitne zyada ml wale ya jitne zyada grams wale aap product pe jaoge, wo aapko utne sasta padne wala hai. To mere ko aisa hota hai ki bhai shampoo aisi cheez hai jo zarurat lagti hai. And for the particular condition shampoo, I prefer Bare Anatomy kyunki wo particularly concerns ke liye banate hai. This is totally non-sponsored review. But I sometimes need clarifying shampoo. Right now I'm using Dove ka, which is quite working out for me. Main bahut zyada aise heaps wagera bhi apne hair pe use nahi karti hu. So I love the shampoo. Bahut acha finish deta hai after blow drying. And this one I've used in the past, but apne college days mein use karti thi, and I found this big bottle, so I thought of getting it because at the end I'm not going to use it alone. Definitely apne bhai ko, mama ko, papa ko, sabko main transfer kar dungi. Ye mujhe I think 50 or 55% discount pe mil gaya tha. That was the reason I had to get it. And yeah, this was the first product. Moving on to the next product is the viral hair protecting spray, continuing the same hair care range. So ye Bee Blend ka viral hair protecting spray hai. It's the hot shot heat protection hair mist for all hair types with pro vitamin B5 and grape seed oil. So I was using the heat protectant spray from Tresemme. It was quite working out for me. Mera aisa hair mein kabhi problem nahi hua. So I was enjoying that one, but it is now coming to an end. Wo aap dekh sakte ho if you are interested in. But Bee Blend ka maine ek bar I think meri dee ke paas maine try kiya hai, uske paas hai ye. Ek bar usse hi try kiya hai. Mujhe acha laga tha kafi, plus iski packaging kitni hai, matlab alag si hai, matlab hatke hai thodi si. Plus you can never skip on using hair protectant spray when you if you love styling your hair, straight karna pasand hai, curls karna pasand hai, वेवी करना पसंद है, जो भी करना पसंद है प्लीज इसको अप्लाई करके करो. कोई भी ब्रांड का ले लो, जो आपको बेस्ट लगे वो ही लो डेफिनेटली. बट इफ यू आर कंफ्यूज कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, यू कैन ट्राई दिस वन. मैंने ये ट्राई किया हुआ है एंड दिस वॉज ऑन अ गुड डिस्काउंट. तो मैंने इसको सिंगल नहीं खरीदा है बट अ कॉम्बो. सो दिस इज द हॉट शॉट होल्ड स्प्रे फॉर हेयर स्टाइलिंग, डिलीवर्स इंस्टेंट होल्ड विदाउट लिविंग रेसिड्यूज. समवन जिसको नहीं चाहिए होते हैं इस तरह के स्प्रेस, बिकॉज आई डो नॉट लाइक टू स्टाइल माई हेयर अ लॉट. मेरे को ऐसे सिंपल हेयर ही पसंद है. आई एक्सपेरिमेंट अ लॉट विथ माई मेकअप बट आई डो नॉट एक्सपेरिमेंट विथ माई हेयर एट ऑल. मतलब बहुत छोटे मोटे एक्सेसरीज लगा के I think I just call it a day, but I do not prefer styling my hair a lot. My regular days as well, I prefer keeping it blow dried. That is it. I do not like to curl. I do not like to put straightener on my hair. I totally avoid doing that right now. So basically, discount pe I got both of these. मैंने ये कभी try नहीं किया है. Even I don't remember when was the last time मैंने ऐसे holding spray try किया होगा. But I wanted to try this one, so I got it. कभी कभी मम्मा को हेयर स्टाइलिंग करना पसंद है तो उनको रिक्वायरमेंट हो जाती है, तो मुझे लगता है कि ऐसे मिक्स मैच करके हम सभी यूज कर ही लेंगे. एंड ये हीट प्रोटेक्टेंट तो इट इज गुड फॉर एवरी वन. आई थिंक मेरे भाई को भी मैं बोलूंगी यूज करने. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट प्रोडक्ट इज क्योंकि अब मैंने Bee Blend के प्रोडक्ट ऑर्डर किया हुआ था, तो Bee Blend ने ये ऐसे 20-30 ग्राम वाले छोटे मोटे कंडीशनर्स वो ऐड कर देते हैं कार्ट में. सो आई गॉट द सैलॉन लाइक हेयर इंटेंस शाइन कंडीशनर. आई थिंक आई कैन ट्राई दिस. मुझे पसंद आए तो आई कैन इन्वेस्ट इन द बिगर पैकेजिंग एंड आई कैन पुट इट इन माई ट्रैवल बैग और ट्रैवलिंग में यूज कर लूंगी.
तो सैंपल्स, फ्री के सैंपल्स तो किसको नहीं पसंद है. मूविंग ऑन टू अर नेक्स्ट प्रोडक्ट, दैट इज प्लम का बॉडी लविंग बॉडी मॉइस्चराइजर. सो दिस इज वनीला कैरामेलो बॉडी लोशन विद कोको बटर. आई गॉट दिस बॉडी लोशन बिकॉज ऑफ द हाइप इन द मार्केट. डेफिनेटली बहुत लोगों ने बोला बम क्रीम जो है उनका ड्यूप है, लाइक द फ्रेग्रेंस एंड द फॉर्मूला. तो आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन ट्राइंग दैट हाई एंड बॉडी लोशन राइट नाउ बिकॉज आई हैव अ लॉट ऑफ लोशन ऑलरेडी विथ मी. वैसलिन का ले लिया मैंने 2-3 वेरियंट, एंड आई ऑल्सो हैव फ्रॉम विश केयर एंड अदर ब्रांड्स मिनिमलिस्ट वगैरह के. सो आई थॉट ऑफ यू नो ट्राइंग दिस वन फॉर द फ्रेग्रेंस स्पेशली. एंड मैंने इसका सैम्पल ट्राई किया था फॉर एज अ हैंड क्रीम, तो मुझे बहुत अच्छा उसका फ्रेग्रेंस लग रहा था. इट इज नॉट वेरी ओवरपावरिंग लाइक योर ओजी वनीला और या फिर ओजी जो कोको सेंस होते हैं वैसा नहीं है. मुझे वो थोड़े मतलब लगते हैं, मतलब बहुत ओवरपावरिंग लगते हैं, स्पेशली जो एम कैफिन के है ना. कुछ कुछ प्रोडक्ट्स में बहुत अच्छे फ्रेग्रेंस करते हैं, बट बॉडी बटर क्रीम इज नॉट एट ऑल गुड. मतलब फ्रेग्रेंस वाइज मुझे नहीं पसंद है. फॉर्मूला तो बहुत ही वियर्ड है उसका, बट बिल्कुल ऐसा लगता है बटरी अप्लाई कर रहे हैं, तो मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है. आई हैव वन एंड वो लिटरली वेस्ट हो रहा है कोने में रखा हुआ. तो आई थिंक कि वो उतना वर्थेड नहीं है. बट इसका फॉर्मूला, इसका फ्रेग्रेंस मुझे बिल्कुल परफेक्ट लगा. आई लव अप्लाइंग दिस इन डे टाइम एज वेल, लाइक इन दिस हीट ऑफ समर. मतलब मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है. फॉर्मूला बहुत लाइट वेट लग रहा है, इतने अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, और इसकी खुशबू से तो आई एम जस्ट वे टू इम्प्रेस्ड. आई डोंट नो मतलब क्या. देखो आप कितना अच्छा फॉर्मूला है, बिल्कुल तुरंत ऐसे यू नो मेल्ट्स हो जाता है. बहुत ठंडा ठंडा सा सेंसेशन है. मैं पूरी बॉडी पर अप्लाई करना पसंद करती हूँ. फ्रेग्रेंस तो भाई साहब, रात में लगा के सो जाओ, दिन में उठते टाइम क्या सुबह अच्छी अच्छी खुशबू आती रहेगी, पूरे रात अच्छी खुशबू आती रहेगी. दिन में लगा लो, दिन में पूरे दिन आपको अपने आप से इतनी अच्छी खुशबू आती रहेगी. तो आई थिंक ऑल इन ऑल इफ आई टॉक अबाउट, देखो बहुत अच्छा फॉर्मूला है, तुरंत ब्लेंड हो गया लिटरली. कुछ बॉडी लोशन तो ऐसा तो घिसते रहो वो मतलब मेल्ट ही नहीं होता है. आई थिंक इतना अच्छा से मेल्ट हो जाता है, मुझे तो बहुत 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 पसंद है. सो इफ यू आर प्लानिंग एंड इफ यू आर लुकिंग फॉर अ यू नो बॉडी लोशन जिसकी फ्रेग्रेंस अच्छी हो, जो ब्लेंड अच्छे से हो जाए, तो यू डेफिनेटली कैन ट्राई दिस वन. प्लीज इससे ऐसे हाई एंड वाले एक्सपेक्टेशंस मत रखना. इट इज अफोर्डेबल वन, प्लस ऑल्सो डिस्काउंट में आपको और सस्ता पड़ जाएगा. तो थोड़ा सा वैसा ही है, बहुत हाई एंड एक्सपेक्टेशन मत रखना बम क्रीम से. बिल्कुल 100% इसको वो मत करने लग जाना कि ड्यूप है ड्यूप है. बट फॉर द प्राइस एंड फॉर द यू नो ब्रांड इट इज लाइक प्लम इज ऑलरेडी वेरी हाई इन द मार्केट. प्लम एक्चुअली इज अ गुड ब्रांड. एंड टॉक अबाउट यू नो देयर बॉडी केयर और हेयर केयर रेंज, तो आई थिंक दिस इज अ गुड वन. थोड़ा सा कैरामल सा इसका फ्रेग्रेंस है, एंड इट इज गुड. डेफिनेटली कैन ट्राई दिस वन. मैंने दो बॉटल ऑर्डर किए हैं, एक मेरे पास है, एक मामा को मैंने ऑलरेडी दे दिया है. सो आई हैव टू ऑफ दीज. मैंने दो ऑर्डर कर लिए थे, एक मैंने मतलब पहले ऑर्डर किया था, मैंने ट्राई कर लिया था, मुझे अच्छा लगा, तो मैंने एक और ऑर्डर करके मामा को भी मंगा कर दे दिया. सो वी हैव टू ऑफ दीज. मूविंग ऑन टू अनदर प्रोडक्ट, जो मेरे पिछले के पिछले लाइक दो विश लिस्ट वाला जो नायका का मैंने पोस्ट किया था 2-3 दिन पहले, मतलब कुछ दिन पहले, तो उसमें मैंने इसके बारे में डाला था. ये टोनर पर्सनली बहुत पसंद आने लगा था, मतलब आई केप्ट ऑन यूजिंग. तो मुझे क्योंकि इतना पसंद आया, प्लस आई वॉज ऑल्सो प्लानिंग टू गेट सम थिंग्स फॉर मम्मा, तो मैंने उनके लिए भी एक ऑर्डर कर दिया. सो दिस इज अनदर बॉटल जो अभी मम्मा यूज कर रहे हैं. तो आई थिंक इवन शी इज एंजॉइंग दिस वन बिकॉज डे एंड नाइट दोनों टाइम ही हम यूज करते हैं इसको. सो दिस इज ऑल्सो गुड. सो इफ यू आर प्लानिंग टू इन्वेस्ट इन दिस यू कैन. नेक्स्ट इज समथिंग डिफरेंट. Now I invested in some electronics, so let's talk about this one first. This 3-in-1 iconic ka hair brush. So it is it says 3-in-1, it is actually 2-in-1 product. So it is a blow dryer as well as hair dryer. So isme attachments kuch is tarah ke aapko dekhne ko mil jayenge. Brush hai, hair dryer hai, iska main holder hai. Isme ye aapko equipments milenge. प्लस इट हैज़ डिफरेंट मोड्स. तो आई थिंक 3-in-1 इसलिए कह रहा है बिकॉज कोल्ड हॉट, हॉट में भी 3 अलग अलग लेवल्स है, लो मीडियम हाई, वो आप ट्राई कर सकते हो. देन सिंस यू कैन ब्लो योर हेयर एज वेल एज यू कैन यू नो ब्लो ड्राई योर हेयर, तो दोनों ऑप्शंस मिलते हैं. आई एम गोना अटैच अ क्लिप. आई यूज दिस प्रोडक्ट, सो या यू कैन वॉच दैट आउट. अदर देन दैट आई थिंक आई एंजॉय यूजिंग दिस प्रोडक्ट. दिस हैज़ ऑल द अटैचमेंट्स यू नीड, एंड इट इज क्वाइट ट्रैवल फ्रेंडली एज वेल. इट इज वेरी लाइट वेट, इट्स नॉट दैट हैवी कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा. But I think you definitely can try this one if you are planning to invest in this. It is totally worth it. And अभी discount पे भी है तो आपको सही पड़ जाएगा ये. Next, moving on to another parcel जो भी मुझे तुरंत receive हो गया, which is like good because मुझे लगा था कि ये भी मुझे ऐसे clip दिखाकर ही या फिर दूसरा video attach करके दिखाना पड़ेगा. So let's quickly open this. This is a mini vibe hair dryer. So ये भी iconic Mika ही है और इस पर भी sale था, तो I thought of getting my hands on this. Because sometimes I do not need a blow drying brush and घर पर आपको hair dryer की जरूरत पड़ती है. Because I have understood अगर आप अपने बाल जितना गीला छोड़ोगे ना उतने ही ज्यादा फ्रिजी हो जाएंगे और उतना ही ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करने लगेंगे. आई थिंक इन दैट केस यू नीड अ हेयर ड्रायर. ये अभी जस्ट रिसीव हुआ है तो मैंने इसको ट्राई नहीं किया है. इसके साथ एक ऐसा अटैचमेंट आता है जो आप इसके ऊपर लगा सकते हो, एंड ये कुछ ऐसा बन जाएगा. इट्स अ मिनी हेयर ड्रायर, सो ट्रैवल फ्रेंडली हो जाएगा.
प्लस इसका कलर यू कैन सी इट्स ग्रीन इन कलर, इट्स सो प्रिटी। क्योंकि ये फोल्ड हो जाता है, आप इसको कहीं भी कैसे भी स्टोर करके ट्रैवल कर सकते हो। यू कैन पुट इट इन योर लाइक वैनिटी, और इसका कलर इतना सुंदर है कि आपकी वैनिटी पे रखा हुआ है ये प्यारा लगना चाहिए। इसमें आपको अलग अलग मोड मिल जाएंगे, तो तीन तरह के मोड्स हैं। हॉट में आपको मतलब लो और हाई मिल जाएगा, और एक आपको कोल्ड मिल जाएगा, एंड जीरो इज लाइक ऑफ हो जाएगा कम्प्लीटली। सो यू कैन लाइक यूज एज पर योर कन्वीनियंस, एंड आई थिंक दिस इज अ प्रिटी गुड लाइक प्रोडक्ट। तो कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जो मेरे प्लानिंग के हिसाब से आज डिलीवर हो जाने चाहिए थे, अब तक तो डिलीवर हो जाने चाहिए थे बट अभी तक डिलीवर नहीं हुए हैं, ये स्टिल शिपमेंट के प्रोसेस में है। एंड आई कांट वेट मोर फॉर इट टू यू नो अराइव सो दैट आई कैन शूट अबाउट इट। बट फर्स्ट वन इज दिस प्लम का सनस्क्रीन। सो ये वही अगेन, आई कीप ऑन ट्राइंग अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स, आई कीप ऑन ट्राइंग न्यू सनस्क्रीन्स एज वेल, एंड दैट वॉज द रीजन आई वॉन्टेड टू ट्राई दिस वन फ्रॉम प्लम। प्लम में आई थिंक इस तरह के सनस्क्रीन तीन चार वेरियंट में आ गए हैं, बट एक करके ट्राई करेंगे ऑब्वियसली। सो आई ऑर्डर्ड दिस वन दिस टाइम, इसका क्या रिजल्ट रहता है एंड कैसा इसका फॉर्मूला है, आई एम गोना पोस्ट अ रिव्यू अबाउट इट प्रीटी सून। सेकेंड इज दिस प्रोडक्ट, अगेन दिस इज अ क्लेंजिंग ऑयल, इट इज फ्रॉम इनिसफ्री, जो मैंने लाइक काफी अच्छे रिव्यूज सुने हैं जिसके बारे में। आई वॉन्टेड टू ट्राई इट बिकॉज मैं ऑलरेडी डीएचसी का यूज कर रही हूँ एंड आई एम क्वाइट लविंग इट। कॉन्शियस केमिस्ट का इज गुड, डॉट एंड की का भी क्लेंजिंग बाम में यूज करती हूँ, रहने का क्लेंजिंग बाम में यूज करती हूँ। सो आई कीप ऑन ट्राइंग क्लेंजिंग प्रोडक्ट्स एज वेल, एंड दैट वॉज द रीजन आई जस्ट वॉन्टेड टू ट्राई दिस, एंड दैट्स द रीजन आई गॉट इट। Alright, so I ordered this serum. This is from M Caffeine. It was on buy one get one. I don't know why, but मुझे M Caffeine के सारे products तो नहीं पसंद आए, but कुछ उनके specific products हैं जो मुझे particularly अच्छे लगे, like their body scrubs और ये serum. Serum में you can find green tea and vitamin C. So my skin loved this serum. I don't know why. मैं जब भी I stop feeding my skin this serum, मेरा skin बहुत weird हो जाता है. At the moment I start giving my skin this serum, it just enjoys using it. मेरे पास पुरानी packaging है, आप देख सकते हो, मैं already use कर रही हूँ. So this is the one, it is the naked detox green tea face serum, 72 hours hydration. मुझे इससे हाइड्रेशन वगैरह कुछ नहीं मिलती है, मेरे एक्टिव एक्ने पे समहाउ इट वर्क्स वेरी वेल, आई डोंट नो क्यों। इसमें तो विटामिन सी है, नहीं वर्क करना चाहिए ना, बट पता नहीं यार, बहुत मुझे सही लगा ये सीरम, समहाउ इट वर्क्ड इन दैट केस आल्सो। एंड या आई होप यू गाइज एंजॉयड वॉचिंग टूडेज वीडियो। ऑल्सो आई स्किप्ड ऑन शोइंग यू द क्यूट थिंग दैट यू गाइज हैव बीन वेटिंग फॉर, लेट मी जस्ट क्विकली शो इट यू। सो दिस इज फ्रॉम नायका लक्स, देर आर ओनली टू प्रोडक्ट्स एंड इट कॉस्टेड मी अ लॉट, मतलब मेरी सेविंग्स आई एम टेलिंग यू ना, इस बार सब उड़ा दिया। सो बेसिकली दीज आर टू प्रोडक्ट्स फ्रॉम शार्लेट टिल्बरी, मुझे उनके प्रोडक्ट्स ट्राई करने का मन था, तो अगेन मेरी बहन के पास है तो मैं वो ट्राई कर लेती हूँ चलते फिरते, पर अगेन यू नो टू ओन समथिंग एंड समथिंग दिस क्यूट वॉज लाइक अ ड्रीम। मैंने ये ट्रैवल साइज मंगा लिया बिकॉज आई नो कि मैं अगर यूज भी करूंगी तो इफ आई एम ट्रैवलिंग देन ओनली आई एम गोना यूज दिस, अदरवाइज घर पर बैठे तो मैं ये नहीं यूज करने वाली, बिकॉज इट इज द इट इज नॉट द फुल कवरेज फाउंडेशन, इट इज द ग्लोई फाउंडेशन। ये ऐसे कंसीलर जैसे बॉटल में आता है एंड ये इसका एप्लीकेटर है, बिल्कुल कंसीलर जैसा है सारा सब कुछ, एंड आई हैव नॉट ट्राइड इट येट। मतलब बस ये तो मैं पैकेजिंग देख के इतनी खुश हो जाती हूँ ना कि मतलब आई जस्ट कीप लुकिंग एट इट और मैं ट्राई वाई नहीं करती हूँ। सो फॉर द प्राइस इफ इट्स वर्थ इट और नॉट आई एम नॉट येट श्योर बिकॉज मैंने ट्राई नहीं किया है। आई विल ट्राई टू पोस्ट अ शॉर्ट और अ फुल फ्लेज्ड वीडियो फॉर दिस वन एंड आई विल कीप यू गाइस पोस्टेड अबाउट दैट, बट आई एम डेफिनेटली एंजॉइंग द मिनिएचर ऑफ दैट थिंग। Another one is this cute, cute, cute thing. A lot of you might have already guessed. It is the Airbrush Flawless Finish Complexion Perfecting Micro Powder. तो ये उनका जो शार्लेट टिल्बरी का हाइड पाउडर है, मैंने अभी तक वो ट्राई नहीं किया था, तो आई वॉज सो मच यू नो इंटरेस्टेड टू ट्राई, सो लेट मी अनबॉक्स इट फॉर यू गाइज की क्या एक्सपीरियंस होता है जब आप इसको ओपन करते हो। जस्ट लुक एट हाउ क्यूट एंड टाइनी दिस थिंग इज, मतलब जब ये मुझे डिलीवर हुआ आई वॉज नॉट इवन पेशेंट इनफ टू वेट टू ओपन इट, मतलब मैंने इंस्टेंटली इसके बॉक्स को ओपन करा एंड आई जम्प्ड इनटू दिस बिकॉज आई न्यू कि इतना छोटू सा आता है, बट आई वॉज नॉट श्योर कि इतना छोटू आएगा कि मतलब मुझे गुस्सा आने की बजाय क्यूट लगने लगेगा। गुस्सा इसलिए कि भाई पैसे बहुत लगे तो इतना सा प्रोडक्ट आया है, बट खुशी इस चीज़ की कितना तो क्यूट है यार, मतलब पुट इट इन माय पाउच एंड आई विल बी सो हैप्पी विद दिस। और मैं दिन में कम से कम चार बार खोल के इसको देखती हूँ बिकॉज सी दिस इज द प्रोडक्ट, तो इतना आपको क्वांटिटी मिलता है इस प्रोडक्ट का, प्लस इसके साथ एक मिरर है, तो मतलब आई एम लाइक इतना छोटू सा मिरर है कैसे खुद को देखेंगे। इट्स क्वाइट क्यूट एंड इफ आई टॉक अबाउट द फॉर्मूला, मैंने अभी तक खुद भी ट्राई नहीं किया है, बट कुछ ऐसा ये दिखता है विच आई थिंक इज वेरी ऐसे साटन फिनिश टाइप का मुझे ऐसा लग रहा है। मतलब जो के ब्यूटी का पाउडर हमने ट्राई किया था ना, ये कुछ वैसा ही मुझे लग रहा है। सो आई थिंक के ब्यूटी और ये ड्यूपोन वाला, अब मैं इसका बना सकती हूँ कंपेरिजन वीडियो कि इज इट रियली लाइक
के ब्यूटी वाला पाउडर इज रियली अ ड्यूप ऑफ दिस वन. तो मैं इसको यूज तो ज्यादा नहीं कर पाऊंगी बिकॉज आई एम श्योर कि ये खत्म हो जाएगा तो आई बी लाइक वेरी सैड. तो मैं इसको सेव करके रखने वाली हूँ. बट दिस इज जस्ट द क्यूटेस्ट थिंग आई हैव एवर सीन. मतलब कॉम्पैक्ट पाउडर इतने छोटे पैकेज में मैंने कभी नहीं देखा है. सो थैंक यू सो मच शार्लेट टिल्बरी फॉर मेकिंग माई डे. दो आई वुड हैव लव्ड इट अगर ये मुझे पीआर में आया होता. बट अभी के लिए लेट्स प्रिटेंड. ठीक है. तो yeah, I'm quite happy with what I got here. Though the price is way too high to, you know, talk about this thing. But yeah, that was, I think, the last product for this particular video. And I hope you guys enjoyed watching it. And yeah, let me know in the comment section below. इसमें से कुछ भी product अगर आपने try किया हो, and if there is something you want to try in future, तो let me know. Also, attach all the links in the description, so make sure that you check it out. And yeah, I'll see you guys next Friday. Bye.